हेलो दोस्तों, वेलकम टू माय चैनल आपका बेबी केयर। आज हम बात करेंगे कि बच्चों को सर्दी जुकाम को कैसे घर में इजीली रेमेडी से ठीक किया जा सके। सबसे पहले आपको लेना है सरसों तेल। उसमें आपको डालना है 4-5 कलियां लहसुन की, 1 चम्मच अजवाइन, पिंच ऑफ हींग। उसको आपको अच्छे से गर्म करना है। जब वो सारा काला हो जाए तो आपको उसको किसी बॉटल में छान के रख लेना है। आप जब भी बच्चे को मालिश करें थोड़ा सा निकाल के हल्का सा सुसुम करके बच्चे की चेस्ट पे, पीछे, बच्चे के पैर के तलवों पे, हाथ पे अच्छे से मालिश करनी है। बच्चे को बहुत रिलीफ मिलेगा। सेकंड रेमेडी आप कर सकते हैं कि आपको थोड़ा सा देसी गाय का घी लेना है। गाय का घी ही लेना है। उसमें आपको 4 लौंग डालना है। उसको थोड़ा सा गर्म करना है अच्छे से। उसके बाद आपके बच्चे की चेस्ट पे और पीछे अच्छे से मसाज देनी है। थर्ड रेमेडी आप कर सकते हैं कि थोड़ा सा जायफल लें, एक उसको पत्थर पे अच्छे से घीस लें। घिसने के बाद आपको उसको क्या करना है, बच्चे के नाभि के आसपास लगाना है, जिससे कि बच्चे को बहुत ही ज़्यादा आराम मिलेगा। चौथी रेमेडी आपको करनी है कि आपको तवे के ऊपर अजवाइन डालना है। उसमें आपको 2 लौंग डालनी है। उसको अच्छे से भूनना है। जब उसमें से थोड़ी फ्रेग्रेंस अच्छी अच्छी आने लग जाए, उसको एक कपड़े में डाल के, साफ कॉटन के कपड़े में डाल के उसकी पोटली बनानी है और बच्चों के नाक के पास डालना है, ताकि वो अच्छे से उसको सूंघ सके, स्मेल कर सके, जिससे कि बच्चे का नाक खुलने लग जाता है और उनकी सर्दी में बहुत ही ज़्यादा रिलीफ मिलती है।